नमस्कार, आप देख रहे हैं आईबी इंडिया न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ अरविंद कुमार सिंह। लाइफलाइन ट्रेन के जरिए गाजीपुर में हजारों रोगियों को स्वास्थ्य लाभ पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है। लाइफलाइन ट्रेन में इस बार कैंसर रोगियों के स्वास्थ्य परीक्षण और इलाज की व्यवस्था की गई है। ये दावा रेल राज्य मंत्री मनोज सिन्हा ने आज 28 दिसंबर को गाजीपुर में किया। रेल राज्य मंत्री ने लाइफलाइन ट्रेन का उद्घाटन करते हुए ये बातें कही। गाजीपुर सिटी रेलवे स्टेशन पर लाइफ ट्रेन के जरिए कैंसर समेत विभिन्न रोगों के परीक्षण और मरीजों के इलाज की व्यवस्था की गई है। लाइफलाइन एक्सप्रेस ट्रेन के जरिए 28 दिसंबर से लेकर 18 जनवरी तक विभिन्न बीमारियों से ग्रस्त रोगियों का इलाज किया जा रहा है। लाइफलाइन ट्रेन का रेल राज्य मंत्री ने उद्घाटन कर इलाज व्यवस्था की शुरुआत की। इस मौके पर रेल राज्य मंत्री मनोज सिन्हा ने कुलदीप यादव मुलाकात प्रकरण पर कहा कि एक बार फिर पाकिस्तान का मानवीय कृत साबित हो गया है। कुलदीप यादव की उनके परिजनों से मुलाकात के दौरान पाक ने अंतर्राष्ट्रीय मानकों और संबंधों की खुलेआम अवहेलना की है, जिससे देश के नागरिकों में आक्रोश है। व्यवहार अत्यंत अमानवीय रहा है और मुझे लगता है कि भारत का हर नागरिक उससे आक्रोश में है। मर्यादाओं का ख्याल रखना, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के जो मानक स्थापित हैं उनका ख्याल रखना ये किसी भी देश की जिम्मेदारी है। पाकिस्तान इसमें चूका है और निश्चित रूप से वो निंदनीय है।